ये कार वर्ल्ड के 99% लोगों ने नहीं देखी, पर तुम्हें भाई दिखाएगा। ये है BYD की यंग वंग U8 और अगर ये गाड़ी तुम्हारे पास है तो कश्ती की तो जरूरत ही नहीं, बस जहाँ पानी दिखे वहीं घुसा दो, डूबेगी नहीं क्योंकि इसका इंजन 1000 से भी प्लस हॉर्स पावर का है और पानी में जाते ही इसके सेंसर एक्टिवेट हो जाते हैं और ये वाटर प्रूफ हो जाती है। लेकिन ज्यादा लंबी ड्राइव की नहीं सोचनी क्योंकि चाइना का माल है, इसलिए पानी की गारंटी सिर्फ 30 मिनट की है। चाइना में इसकी प्राइस 4 करोड़ है, पर अपनी कंट्री में आके कितनी होगी? करो।